नमस्कार। सोचिए कि आप अपने घर पे शांति से पूरे दिन का काम करके लौटे, शांति से आप अपने घर पे लेटते हैं और लेटने के बाद आपके कान में कुछ इस प्रकार से आवाजें आने लगती हैं। ये जो आवाजें हैं ये बिना किसी एक्सटर्नल सोर्स के आ रही हैं। आप देखते हो आसपास ना तो कोई रेडियो चल रहा है, ना टीवी चल रहा है, ना आपसे कोई बातें कर रहा है, लेकिन तब भी आपके कान में इस तरीके की आवाजें आती रहती हैं। ये रिंगिंग सेंसेशन, बजिंग सेंसेशन, हिसिंग सेंसेशन, इसी आवाज को हम कहते हैं टिनाइटस। तो आज हम बात करेंगे टिनाइटस के बारे में। टिनाइटस की प्रॉब्लम हर 7 लोगों में से किसी एक व्यक्ति को होती है। तो ये काफी गंभीर बीमारी है और काफी लोग इससे स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी ऐसी चीजों से भुगतते हैं और परेशान रहते हैं। तो सबसे पहली बात, टिनाइटस होता क्या है? देखिए, कोई भी कान में आवाज जो कि बिना किसी एक्सटर्नल सोर्स के आपके कान में आ रही है, जैसे कि रिंगिंग सेंसेशन, बजिंग सेंसेशन, कोई भी आवाज जो कि बिना किसी सोर्स के आ रही है, उसे टिनाइटस कहा जाता है। तो सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि आवाज हमारे कान तक पहुंचती कैसे है। किसी भी चीज की आवाज, चाहे वो मच्छर की आवाज हो, पंखे की आवाज हो, कोई भी आपके आसपास बात कर रहा है वो आवाज हो, वो आवाज आपके कान में ट्रेवल करती है और कान के अंदर कुछ हेयर सेल्स होते हैं, कॉक्लिया होता है, नर्व होती हैं, वो उस आवाज को लेके उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में बदल देती है और वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल फिर जाते हैं सीधे आपके ब्रेन में, आपके ऑडिटरी पाथवे से होते हुए। ब्रेन उस आवाज को लेता है, उसको इंटरप्रेट करता है और उसका एक मीनिंग निकालता है कि जो भी आवाज थी वो किस चीज की थी और उसका क्या मतलब था। टिनाइटस के केसेस में या टिनाइटस के पेशेंट्स में बस यही एक गड़बड़ होती है कि ये जो आवाज है वो कोई बाहर से अंदर तक नहीं जाती, वो इस ऑडिटरी पाथवे को फॉलो नहीं करती हैं, बल्कि वो सारी की सारी आवाजें अंदर ही जनरेट होती हैं, ब्रेन में जनरेट होती हैं, आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जनरेट होती हैं। नॉर्मली चाहे कोई भी हो, चाहे कोई जानवर हो, चाहे कोई इंसान हो, उन सब के अंदर जो हमारे नॉर्मल सेल्स हैं, हेयर सेल्स हैं, वो एक नॉर्मल बेस लाइन करंट भेजते रहते हैं, एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल भेजते रहते हैं जिसको हम बेस लाइन नॉइस कहते हैं। जो हमारी शांति में जो हम लोग बैठते हैं या जो सन्नाटे में हम लोग बैठते हैं, उस दौरान जो आवाज जनरेट होती है किसी भी नॉर्मल व्यक्ति में, उसे बेस लाइन टोन बोलते हैं, जो नॉर्मली हमारे सेल्स जनरेट करते हैं। लेकिन मान लीजिए कि आपको एजिंग हो रही है या फिर कोई लाउड नॉइस के लिए आपका कान प्रोड्यूस हुआ है या फिर आपके कान में कोई इंजरी हुई है या फिर आपका कान में कोई इन्फेक्शन हुआ है, कोई भी डिसीज हुई है, किसी भी कारणवश अगर वो सेल्स डैमेज होते हैं तो जो आपका ये बेस लाइन टोन है वो खराब हो जाता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है। थोड़े से डिस्टरबेंस तो नॉर्मली ठीक हो जाते हैं, टेम्पररी टाइम लेते हैं, कोई महीना भर लेता है, कोई 2-3 महीने लेते हैं, कोई ईयरली लेता है, लेकिन ठीक हो जाते हैं। लेकिन कभी कभार कोई बेस टोन ऑलमोस्ट परमानेंटली डैमेज हो जाता है। बेसिकली जो ब्रेन होता है वो बहुत ही सेंसिटिव होता है। कोई भी आवाज, जब आपको हियरिंग लॉस होता है या कोई भी प्रॉब्लम होती है तो ब्रेन को वो आवाजें नहीं पहुंचती हैं। जो पहले वो समझ पा रहा था वो बाद में नहीं समझ पाता है और उसी वजह से वो अपने जो हेयर सेल्स हैं उनकी सेंसिटिविटी बढ़ाता है, उनकी सेंसिटिविटी बढ़ाता है, उनकी ट्यूनिंग करता है, जैसे भी किसी रेडियो के दौरान किया जाता है। और जब उनकी ट्यूनिंग की जाती है तो उस दौरान जो आपकी बेस लाइन टोन होती है वो भी बढ़ जाती है और वो आवाजें जो रिंगिंग सेंसेशन है, बजिंग सेंसेशन है, वो आपको और भी तेज और भी ज्यादा तरीके से आने लगते हैं। तो ये जो आवाज होती है जो किसी और को सुनाई नहीं देती है, सिर्फ आपको सुनाई देती हैं, इसी को बोलते हैं सब्जेक्टिव टिनाइटस। यूजुअली सब्जेक्टिव टिनाइटस का कोई नोन ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन सब्जेक्टिव टिनाइटस बहुत सारे पेशेंट्स में एक स्ट्रेस क्रिएट करता है। उस स्ट्रेस की वजह से उन्हें एंजाइटी, डिप्रेशन या और भी साइकोलॉजिकल सिम्टम्स हो सकते हैं। बहुत बार एंटीसाइकोटिक ड्रग्स इसका ट्रीटमेंट भी बनता है। इसलिए आपको ये जानना जरूरी है कि ये टिनाइटस क्यों होता है और इसको हमारी प्रॉब्लम से कितना रिलेट कर सकते हैं, क्योंकि इसका सबसे बड़ा ट्रीटमेंट काउंसलिंग है। सेकंड नंबर पे बेस्ट ट्रीटमेंट है कि आप किसी ईएनटी डॉक्टर के पास जाके अपने हियरिंग टेस्ट करवाएं। अगर उनको और भी कोई एड ऑन फीचर्स हैं, कान गुम भी है, कान में दर्द है, पस आ रहा है, डिस्चार्ज आ रहा है,
कोई रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशंस करानी है तो वो भी हम ऐसे व्यक्ति में करा सकते हैं और रूल आउट कर सकते हैं कि कोई बीमारी है या नहीं। एक और खास ट्रीटमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं साउंड थेरेपी। इसमें हम कई तरीके की साउंड जैसे रेन की साउंड, बर्ड्स की साउंड, म्यूजिक सुना के उसको मास्क करते हैं। टिनाइटस को हम मास्क करते हैं, कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ उसके ट्रीटमेंट हैं जो कि प्लस माइनस ट्रीट करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा ट्रीटमेंट ये है कि 90% केसेस में टिनाइटस हार्मफुल नहीं होता। आई होप यू लाइक दिस वीडियो और आपके या आपके किसी भी जानने वाले को इससे रिलेटेड कोई भी दिक्कत हो तो आप ये वीडियो उनको जरूर शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियोस। और आपको किस तरीके की वीडियोस अच्छी लगती हैं वो कमेंट सेक्शन में बताएं। थैंक यू।